Good morning, one and all, present over here. I, Satyam Khare, welcome you all. On behalf of ISF College of Pharmacy in the ISF-CP dialogue series under the aegis of IQAC and IIC of ISF-CP Moga, Punjab. So today we have Dr. Rajesh Shukla, sir, as our expert of the day. Welcome you, sir. Thank you, Satyam. Thank you. Sir has a very vast knowledge in the field of pharmacy and he is presently working in the Institute of Mangalayatan University as an HOD of Department of Pharmaceutical Analysis. He doing his UG in 2005 from Rajiv Gandhi Pradyogiki Vishwavidyalaya, Bhopal. PG degree is from in the field of pharmaceutical analysis in 2009 from Dr. MGR Medical University, Chennai, Tamil Nadu. And philosophy of doctorate is in year of 2018 from Suresh Gyan Vihar University, Jaipur, under the guidance of Dr. Sushil Kumar Kasa. And the topic of his PhD is the phytochemical and pharmacological evaluation of some plants for wound healing potential. He has total experience of more than 16 years. He has so many publications, around 30 publications, that is in that 12 international and 28 national publications with the impact of 18.9 factor. Paper presented in conference, that is national. In national conference, he presented 31 papers, and international conferences, he present 5 papers. He also have some patents, that is 4. Chapter international national publications, he also has around 4 books. He published on the international and national scale. In the national scale, he published 2 books, and on international scale, he published around 5 books. So it is the brief introduction or the description of our today's lecture. So now I would like to invite our today's guest, Dr. Rajesh Shukla sir, to please start his lecture. And the topic of his lecture is Chromophore, Art of Electronic Spectroscopy. Sir, please. You can start now your lecture. Thank you very much, Satyam. और मैं आज इस प्लेटफॉर्म पे आपके सीरीज लेक्चर सीरीज के प्लेटफॉर्म पे मैं यहाँ से रेस्पेक्टेड डॉक्टर प्रोफेसर जेडी गुप्ता जी को धन्यवाद देता हूँ और साथ में मेनन सर को भी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और डेफिनेटली सत्यम खरे जिन्होंने मुझे अप्रोच किया इसके लिए उसके लिए भी उनको बहुत बहुत थैंक यू. सो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ अपना लेक्चर. टुडे टॉपिक इज क्रोमोफोर, आर्ट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी. डेफिनेटली मैं पहले बता दूँ छात्रों को जो इस लेक्चर सीरीज में जुड़ने वाले हैं आगे चल के, क्रोमोफोर एक बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट है, बेसिक टॉपिक होता है जो कि इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए बहुत ही जरूरी चीज होती है. जरूरी चीज इसलिए क्योंकि विदाउट क्रोमोफोर, ये कहिए कि विदाउट क्रोमोफोर स्पेक्ट्रोस्कोपी का एब्जॉर्प्शन या एक्साइटेशन होना पॉसिबल नहीं होता. जब हम विजुअल या यूवी लाइट एनालिसिस करते हैं, यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी या विजुअल स्पेक्ट्रोस्कोपी करते हैं, उसमें हम ये बेसिक चीज पढ़ते हैं, क्रोमोफोर एंड ऑक्सोक्रोम. तो ये छोटा सा टॉपिक मैं आपके सामने लेके आया हूँ, आशा है कि आप सबको पसंद आएगा. सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द डेफिनेशन ऑफ क्रोमोफोर. बेसिकली क्रोमोफोर्स वो कंपाउंड्स होते हैं जो कि किसी भी कंपाउंड के लिए, मॉलिक्यूल के लिए कलर डिपार्ट करते हैं, कलर देते हैं. बट उसके अलावा साइंटिफिकली इसको अगर हम जाने तो सिस्टम कंटेनिंग इलेक्ट्रॉन रिस्पॉन्सिबल फॉर एब्जॉर्प्शन इज कॉल्ड क्रोमोफोर. अ क्रोमोफोर इज अ पार्ट ऑफ मॉलिक्यूल रिस्पॉन्सिबल फॉर इट्स कलर. द पार्ट ऑफ अ मॉलिक्यूल एंटिटी इन विच द इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन रिस्पॉन्सिबल फॉर अ गिवन स्पेक्ट्रल बैंड इज प्रॉक्सिमेटली लोकलाइज्ड. A chromophore is that part of molecule where the absorption proceeds and where the main change of symmetry of or electronic density. So, जब हम किसी भी कंपाउंड को कंपाउंड में जब हम एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के थ्रू कोई एनर्जी देते हैं, कोई एनर्जी इन द सेंस यहाँ पे
लाइट एनर्जी से है, EMR लाइट से, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लाइट से है। यहाँ पे जब हम किसी भी कंपाउंड में हम रेडिएशंस इंसिडेंट कराते हैं तो वो जैसे ही उस कंपाउंड के मॉलिक्यूल में जाके मिलता है तो कोई कोलिजन होता है, और वो कोलिजन में इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, माइग्रेट होते हैं, और वो इलेक्ट्रॉन इंट्रैक्ट होने से पहले ग्राउंड स्टेज पे होते हैं, और जैसे ही वो इंट्रैक्ट होता है, अगर वो इंट्रैक्ट होता है तो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल सिर्फ और सिर्फ क्रोमोफोर होता है। इंट्रैक्शन होने के बाद ही वो सिंगलेट एक्साइटेड स्टेट में जाके अपना एब्जॉर्प्शन देता है, उसके बाद अपनी पूरी एनर्जी लॉस करके ग्राउंड स्टेट में फिर से आ जाता है। सो द क्रोमोफोर इज द रीजन इन द मॉलिक्यूल वेयर द एनर्जी डिफरेंस बिटवीन टू सेपरेट मॉलिक्यूल ऑर्बिटल्स फॉल्स विद इन द रेंज ऑफ द विजुअल स्पेक्ट्रम। विजुअल लाइट दैट द हिट्स क्रोमोफोर कैन thus be absorbed by exciting an electron from ground state into an excited state. Originally the term chromophore was applied to system responsible for imparting color to compound. The term is derived, jaisa hum sabhi jante hain, chromophore ka matlab hota hai color, aisa compound jo color contain karta hai, aur jo compound color contain karta hai usko hum chromosome bolte hain, chromogen bhi bolte hain. Ye sabhi बुक्स में आपको ये मिल जाएगा, बहुत कॉमन बुक में मिल जाएगा, बहुत कॉमन टॉपिक भी है। और जैसा कि हम जानते हैं कि जब हम इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी पढ़ रहे होते हैं या पढ़ने जाते हैं तो उसके बेसिक्स जब हम पढ़ते हैं तो हम स्पेशली विजिबल या यूवी लाइट के बारे में पढ़ते हैं, स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए पढ़ते हैं, तो हम ये जानते हैं हमको जानना भी चाहिए, वी मस्ट नो अबाउट द स्पेक्ट्रोस्कोपी, कब हम यूवी या विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी किसी मॉलिक्यूल पे कर सकते हैं। तो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही कंडीशन होती है कि यूवी और विजुअल स्पेक्ट्रोस्कोपी सिर्फ और सिर्फ तभी हम कर सकते हैं जब किसी कंपाउंड में डाई इंस और ट्राई इंस बॉन्डिंग हो, मतलब अनसेचुरेशन हो, मतलब कॉन्जुगेशन हो, सुपर कॉन्जुगेशन होना चाहिए, तो उसी कंडीशन में ही हम इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी परफॉर्म कर सकते हैं, अदरवाइज हम इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी को परफॉर्म नहीं कर सकते। उसके लिए फिर हमें किसी और फर्दर एनालिसिस के लिए जाना पड़ेगा। सो इस अनसैचुरेशन के लिए सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो सब्सटेंस होता है वो होता है क्रोमोफोर, उसके ग्रुप्स और उसमें अटैच्ड जो फंक्शनल ग्रुप होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होता है, बट दैट फंक्शनल ग्रुप मस्ट कंटेन द अनसैचुरेशन कॉन्जुगेशन, मींस लाइक हियर यू सी इन सैचुरेशन लिंकेज सी डबल बॉन्ड सी, मींस एथाइल ग्रुप यहाँ पे डबल बॉन्ड कंटेन कर रखा है, N डबल बॉन्ड N जो कि प्राइमरी स्टैंडर्ड है नाइट्राइल ग्रुप का, और यहाँ पे इसने भी डबल बॉन्ड कंटेन कर रखा है, और ये लगभग ऐसे और भी फंक्शनल ग्रुप्स हैं, ऐसे और भी मॉलिक्यूल्स हैं जो कि डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड कंटेन कर रखते हैं और वो कलर इंपार्ट कराते हैं, वो क्रोमोफोर की कैटेगरी में आते हैं। सो द लूजली बाउंड इलेक्ट्रॉन रिक्वायर्स लेस एनर्जी फॉर इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन एंड एब्जॉर्प्शन व्हेन अकर इन द नियर यूवी रीजन। लूजली बॉन्डेड मतलब जब वो अनसैचुरेशन रखते हैं, अनसैचुरेशन डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड रखते हैं तो वो यूवी रीजन में एब्जॉर्ब होते हैं, मतलब एब्जॉर्प्शन रीजन उसका यूवी रीजन कहलाता है, मतलब 200 टू 400 या 400 टू 800 यूवी विजिबल रीजन। क्रोमोफोर इज द मॉइटी दैट कॉज द कन्फर्मेशनल चेंज ऑफ मॉलिक्यूल व्हेन हिट बाय लाइट। द विजुअल स्पेक्ट्रम कंट्रीब्यूट अ स्मॉल पार्ट ऑफ द टोटल रेडिएशन स्पेक्ट्रम। यहाँ पे देख सकते हैं आप बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, पायरल्स, पॉरीफिन्स, हीम, क्लोरोफिल, साइटोक्रोम्स और कैरोटीनाइड, फेरोडॉक्सिन और फ्लेविन। ये लगभग ऐसे कंपाउंड हैं जो कि चाहे वो नेचुरल एनिमल्स में हो या ह्यूमन में हो कहीं, या किसी भी ऐसे पदार्थ में जो हम उनको यूज करते हैं, चाहे वो एनालिसिस के लिए हो, चाहे किसी भी इन्वेस्टिगेशन के लिए हो। तो इसमें देखिए आपको होमोएनुलर या हेट्रोएनुलर जो साइक्लिक कंपाउंड है उसमें अनसेचुरेशन साफ साफ दिख रहा है। देखिए ये साइक्लिक कंपाउंड है, साइक्लिक रिंग के साथ ये साइक्लिक की अनसैचुरेशन है जिसमें ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, सी डबल बॉन्ड ओ जुड़ा हुआ है, इसमें साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पे अनसैचुरेशन है और ये क्रोमोफोर की कैटेगरी में आता है। यू कैन सी हियर इन द पिक्चर हेल्थी प्लांट्स आर परसीव अ ग्रीन बिकॉज क्लोरोफिल एब्जॉर्ब मेनली द ब्लू एंड रेड कलर। तो ये पत्तियां हैं लाइट के कारण, जो विजुअल लाइट है उसमें विवग्योर जो लाइट है उसमें ब्लू और रेड लाइट ये पत्तियां एब्जॉर्ब करती है और ग्रीन लाइट को रिफ्लेक्ट करती है, और अगर यही पत्तियां उस प्लांट से अलग हो जाए तो डेफिनेटली सोर्स से वो अलग हो जाती हैं, मतलब लाइट सोर्स से वो अलग हो जाती हैं, और वो अलग होने के बाद लाइट को एब्जॉर्ब नहीं करती, क्लोरोफिल जो होता है लाइट को एब्जॉर्ब नहीं करता
और वो पत्तियां दूसरे कलर में चेंज जाती, सूख जाती है और कलर उनका देखिए येलो और ग्रीन रेडिश टाइप का हो रहा है, ब्राउनिश हो रहा है, जिसके कारण से पत्तियां सूख जाती हैं और दूसरे कलर में चेंज हो जाती है। मतलब क्लोरोफिल भी एक तरह का क्रोमोफोरिक ग्रुप कंटेन करता है। ये देखिए ये स्पेक्ट्रम है, ये हमारा लाइट का स्पेक्ट्रम, इसमें रेडियो वेव्स, माइक्रोवेव्स, इंफ्रारेड, अल्ट्रावायलेट और विजिबल लाइट, सॉफ्ट एक्सरेज और हार्ड एक्सरेज, गामा रेज यहाँ पे दिखाई गई है। और इनका रेंज दिखाया गया है कि वेवलेंथ इनका क्या है मीटर में, इनका साइज कैसा होता है और कहाँ कहाँ ये उपयोगी होते हैं। इसमें बेसिकली हम जब देखते हैं कि विजिबल और यूवी लाइट, विजिबल और यूवी लाइट इसका जो रेंज है 10 to the power minus 6 to 10 to the power minus 7 तक ये यूवी विजिबल लाइट लगभग 10 to the power minus 8 तक जा रहा है, जो कि ये रेंज होता है 200 से लेके 800 नैनोमीटर तक कवर करता है, 2000 टंगस्टन टू 8000 टंगस्टन, और यही रीजन जो होता है एब्जॉर्प्शन रीजन कहलाता है। और इस एब्जॉर्प्शन रीजन में अगर क्रोमोफोरिक ग्रुप है, ऑक्सोक्रोमिक ग्रुप है, तभी वो लाइट को एब्जॉर्ब करेगा और तभी ग्राउंड स्टेट से प्राइमरी एक्साइटेड स्टेट में शिफ्ट करेगा। इन एजो डाइस, एजो मतलब नाइट्राइल ग्रुप जब उसमें होता है, एंड ऑल बॉन्ड एंड कंटेन करता है, और यही एजो बॉन्ड एरियल ग्रुप जिसको बोलते हैं कंजुगेट क्रिएट करता है और एनओटू के साथ मिलकर एक कलर में कन्वर्ट होता है, येलो कलर में कन्वर्ट हो जाता है। सी डबल बॉन्ड ओ की बात करें, कार्बोनिल ग्रुप की बात करें, तो कार्बोनिल ग्रुप भी एक तरह का फंक्शनल ग्रुप है जो कि हेटरो एटम कंटेन करता है ऑक्सीजन, और सी के साथ डबल बॉन्ड जुड़ा है, कंजुगेशन है उसमें डबल बॉन्डिंग की, और ये एक तरह का हाई बहुत ही अच्छा क्रोमोफोरिक ग्रुप कहलाता है। और इसके कारण जो शिफ्टिंग होती है लाइट की वेवलेंथ में, जो शिफ्टिंग होती है, जो हायर वेवलेंथ में शिफ्ट होता है और लोअर इंटेंसिटी दिखाता है, वो बहुत सारे कंपाउंड में कार्बन ग्रुप जब जुड़ा होता है उसके कारण होता है। यहाँ पे देखिए कुछ लिस्टेड हैं कंपाउंड के जो कि डबल बॉन्ड कंटेन करते हैं और क्रोमोफोरिक ग्रुप भी हैं, उनके साथ उनकी वेवलेंथ भी दिखाई गई है नैनोमीटर में, लैम्डा मैक्स वो कितने लैम्डा मैक्स में, जैसे एल्कीन है, एल्काइंस है, एल्कीन का देखिए 165 टू 175 है, एल्काइंस का सी ट्रिपल बॉन्ड सी, मतलब ये दोनों डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड कंटेन करते हैं, डाइंस और ट्राइंस कंटेन करते हैं। और ये देखिए इनकी शिफ्टिंग देखिए डबल बॉन्ड, हालांकि यहाँ पे नैरो यूवी रीजन में दिखाया गया है, फार यूवी रीजन में दिखाया गया है, बट स्टिल दे आर इन कमिंग इन यूवी रीजन। वो जैसे जैसे इसमें ऑक्सोक्रोम ग्रुप जुड़ता जाएगा और ये अपने वेवलेंथ को शिफ्ट करते जाएंगे, हायर वेवलेंथ में शिफ्ट होते जाएंगे। ऐसे देखिए कार्बोनिल ग्रुप है, एराइल ग्रुप कार्बोनिल के साथ अगर जुड़ता है, नाइट्राइल ग्रुप है, और बहुत सारे साइक्लिक चैन है जिसमें डबल बॉन्डिंग या ट्रिपल बॉन्डिंग होती है, बेंजीन ग्रुप है, साइक्लिक ग्रुप है। इसमें ये देखिए बहुत सारे ऐसे क्रोमोफोरिक ग्रुप जो कि कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं और वेवलेंथ यूवी वेवलेंथ में शिफ्टिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। सो वेवलेंथ एंड एक्साइटेशन जो कॉफिशियंट है, इसका मॉलिकुलर एब्जॉर्प्टिविटी जो है उसके साथ सभी कंपाउंडों का और फंक्शनल ग्रुप का इसमें क्रोमोफोर ग्रुप का दिया गया है, वो आप देख सकते हैं। अब जब हम क्रोमोफोर की बात करते हैं तो क्रोमोफोर बेसिकली दो तरह के होते हैं, अगर साइंटिफिकली उसको एनालिसिस की भाषा में बोला जाए, ट्रांजिशन की भाषा में बोला जाए, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन की भाषा में बोला जाए, जब वो एक्साइट करते हैं ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में, तो बेसिकली जब इसमें ट्रांजिशन होता है, ट्रांजिशन मॉलिक्यूल में एटम्स में बेसिकली जो ग्रुप होते हैं, जो ट्रांजिशन होता है, वो कई तरह के इलेक्ट्रॉन्स शो करते हैं, कई तरह के इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन शो करते हैं। लेकिन जब हम यूवी विजिबल की बात करें, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन की बात करें क्रोमोफोरिक ग्रुप के लिए, तो वो सिर्फ और सिर्फ वो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन पाई टू पाई बॉन्डिंग में ही पॉसिबल होता है, सिग्मा टू सिग्मा या सिग्मा टू नॉन बॉन्डिंग में पॉसिबल नहीं हो सकता, नॉन बॉन्डिंग सिग्मा में पॉसिबल नहीं हो सकता, नॉन बॉन्डिंग सिग्मा में थोड़ा बहुत पॉसिबल हो सकता है, बिकॉज दे आर कंटेनिंग द हेटरोटम्स ऑक्सीजन सल्फर नाइट्रोजन, वो थोड़ा बहुत शिफ्ट हो सकते हैं लॉन्गर वेवलेंथ तरफ, लेकिन सिग्मा टू सिग्मा मीन्स जो पूरी तरह से सैचुरेटेड होते हैं, सैचुरेटेड कंपाउंड कभी भी पार्टिसिपेट नहीं करते क्रोमोफोरिक ग्रुप में और कभी भी वो एक्साइटेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल हो ही नहीं सकते, चाहे वो यूवी में हो चाहे वो विजुअल में हो। सो क्रोमोफोर्स इन द बेसिकली टू टाइप्स which contains groups have pi electrons undergo pi to pi antibonding transition like alkene, alkynes, a carbonyl group and cyanides, azo, etc. Chromophores that's having the pi electrons and non-bonding means heteroatoms or nitrile group like
कार्बन ग्रुप, नाइट्राइज ग्रुप और नाइट्रोसो ग्रुप, ये दो तरह के बेसिकली क्रोमोफोरिक ग्रुप होते हैं। और अगर इनको थोड़ा सा साइंटिफिकली देखा जाए ऑर्गेनिक कंपाउंड की भाषा में, तो इंडिपेंडेंट क्रोमोफोर और डिपेंडेंट क्रोमोफोर होते हैं, जो कंपाउंड खुद से कलर को डिपार्ट करा सकते हैं। जैसे एजो ग्रुप अगर कंटेन करता है, खुद इंडिपेंडेंट क्रोमोफोर होता है, उसको किसी की जरूरत नहीं होती कलर इम्पार्ट कराने। डिपेंडेंट क्रोमोफोर वो होते हैं जो इम्पार्ट कलर को इम्पार्ट कराने के लिए क्रोमोजेन, उसके खुद के क्रोमोजोम रिस्पॉन्सिबल नहीं होते, उसके लिए दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं। जैसे एथाइल ग्रुप अगर उससे जुड़ जाता है, उसमें डबल बॉन्ड कंटेंट करता है, साथ में कोई और फंक्शनल ग्रुप जुड़ा है जो कि अनसैचुरेटेड है, तो वो कलर डिपार्ट कराता है आसानी से और वो लॉन्गर वेवलेंथ में शिफ्ट होता है। इसी तारतम्य में हम आगे बढ़ते हैं। क्रोमोफोर के बाद एक और दूसरा ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जो कि वो भी अनसैचुरेटेड होता है, बट ऑक्सोक्रोम, जिसको हम ऑक्सोक्रोम बोलते हैं। ऑक्सोक्रोम इज सब्सटेंट ऑन क्रोमोफोर विच शिफ्ट द अब्सॉर्प्शन टुवर्ड लॉन्गर वेवलेंथ। ये रिस्पॉन्सिबल तो नहीं होता कलर डिपार्ट कराने के लिए, लेकिन ये अपने अब्सॉर्प्शन को और हायर वेवलेंथ में क्या करता है, शिफ्ट करता है, उसकी इंटेंसिटी को इंक्रीज कर सकता है, शिफ्ट करता है, लेकिन खुद कलर को इंक्रीज नहीं करता, कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होता। And oxochrome is a functional group of atoms attached to the chromophore, which modifies the ability of chromophore to absorb light, altering the wavelength or intensity of the absorption. And oxochrome enhances the color imparting properties of a chromophore. Chromophore की जो color imparting की जो capacity होती है, उसकी quality होती है, उसको वो increase करता है, intensity को बढ़ा देता है, और इसके लिए ऑक्सोक्रोम रिस्पॉन्सिबल होता है। सब्सटेंस दैट इंक्रीज द इंटेंसिटी ऑफ एब्जॉर्प्शन एंड द वेवलेंथ आर द ऑक्सोक्रोम। टिपिकली ऑक्सोक्रोम इंक्लूड्स लाइक मेथाइल हाइड्रोक्सिल एल्कोक्सिल या हैलोजन ग्रुप या अमाइनो ग्रुप्स में हो सकते हैं ये ऑक्सोक्रोम। यहाँ पे देखिए एक एग्जाम्पल दिखाया गया है। इस एग्जाम्पल से क्लियर होता है कि किस तरह से शिफ्टिंग जो होती है किसी भी कंपाउंड की, वो हायर वेवलेंथ में कैसे शिफ्ट होती है ऑक्सोक्रोम के अटैचमेंट के बाद। यहाँ पे देखिए एथिलीन है, एथिलीन में यहाँ पे एन नाइट्राइल ग्रुप अटैच होता है। अब देखिए जब एथिलीन का हम एब्जॉर्प्शन लेते हैं, एब्जॉर्प्शन पाई टू पाई एंटीबॉन्डिंग में वो ट्रांजिशन होता है। ट्रांजिशन मतलब ग्राउंड स्टेट से जब वो हायर स्टेट में शिफ्ट होता है, सिंगलेट हायर स्टेट में, तो उसकी जो इंटेंसिटी होती है एब्जॉर्प्शन जो होता है वो 165 नैनोमीटर पे लगभग दिखा रहा है। लेकिन जैसे ही उसमें ऑक्सोक्रोम जुड़ता है, इसमें एथिलाइन ग्रुप में जैसे ही ऑक्सोक्रोम जुड़ता है और ऑक्सोक्रोम जुड़ने के बाद वो अपनी इंटेंसिटी को और कम करके और वेवलेंथ को बढ़ा देता है। देखिए यहाँ पे 230 नैनोमीटर पे पाई टू पाई एंटी बॉन्डिंग दिखा रही है, सिंस हियर ऑक्सोक्रोम एज NR2 वहां पे जुड़ा हुआ है। उसके जोड़ने के कारण ये इंटेंसिटी को इंक्रीज कर देता है, वेवलेंथ को बढ़ा देता है और उसका एक्साइटेशन लॉन्गर वेवलेंथ में हो जाता है विद ड्यू टू द अटैचमेंट या अलाइनमेंट ऑफ ऑक्सोक्रोम। सो इट इज द रिस्पॉन्सिबल कैंडिडेचर और ग्रुप विच इंक्रीज द इंटेंसिटी ऑफ द लाइट। एग्जाम्पल है उसके ओटो ग्रुप है, अमाइनो ग्रुप है, एमाइड ग्रुप है या ओआर, ये ऑक्सोक्रोम के एग्जाम्पल्स हैं। देखिए कुछ डिफरेंस है क्रोमोफोर और ऑक्सोक्रोम में, जहाँ की ऑक्सोक्रोम और क्रोमोफोर का कंपैरिजन भी दिखाया गया है। अ ग्रुप ऑफ एटम अटैच टू क्रोमोफोर दैट मॉडिफाई द एबिलिटी ऑफ द क्रोमोफोर टू अब्सॉर्ब लाइट, ये ऑक्सोक्रोम कहलाता है। एन एटम और ग्रुप हुज प्रेजेंस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द कलर क्रोमोफोर कहलाता है। बट द फंक्शनल ग्रुप ऑफ ए मॉलिक्यूल, ये एक मॉलिक्यूल का फंक्शनल ग्रुप होता है ऑक्सोक्रोम, जब क्रोमोफोर जो होता है मॉलिक्यूल का पार्ट होता है। ऑक्सोक्रोम के कारण किसी मॉलिक्यूल की कलर की इंटेंसिटी में इंक्रीज करता है, जबकि क्रोमोफोर खुद कलर डिपार्ट कराता है, कलर निकालने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, कलर पहचानने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। सो ये बेसिक डिफरेंस होते हैं ऑक्सोक्रोम और क्रोमोफोर के। और ये दोनों कंपाउंड, ऑक्सोक्रोम और क्रोमोफोर, दोनों कंपाउंड यूवी विजुअल या इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए बहुत ही रिक्वायर्ड और इसेंशियल रिक्वायर्ड कंपाउंड्स होते हैं। अगर ये नहीं है तो एब्जॉर्प्शन नहीं होगा। क्योंकि हम यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी की बात कर रहे हैं, तो इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी का सिंपल सा मतलब होता है जब एब्जॉर्प्शन किसी रीजन में, यूवी विजुअल रीजन में जब एब्जॉर्प्शन होता है, उसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल कंटेंट होता है वो होता है क्रोमोफोर। और वो एब्जॉर्प्शन किसके कारण होता है, इलेक्ट्रॉनिक चेंजेस के कारण होता है।
मॉलिक्यूल में जो एटम्स होते हैं उसमें इलेक्ट्रॉनिक्स चेंजेस के कारण होता है, और वो इलेक्ट्रॉन्स जब एक्साइट करते हैं ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में, तो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन कहलाता है, और वो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन ही रिस्पॉन्सिबल होता है एक्साइटेशन के लिए। और इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन नहीं होगा मीन्स वो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन कब होगा, जब वो लूज बॉन्डिंग के साथ अटैच होंगे, लूज कॉन्जुगेशन होगा। लूज कॉन्जुगेशन मतलब डाई इंस और ट्राई इंस की बॉन्डिंग होगी, उसमें अगर सैचुरेटेड बॉन्डिंग होगी, कॉन्जुगेशन नहीं होगा या बहुत कम होगा, तो वो ट्रांजिट नहीं करेगा, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन नहीं दिखाएगा, और इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन नहीं दिखाएगा तो एब्जॉर्प्शन नहीं होगा। सो यहाँ पे बियर लैम्बर्ट्स लॉ भी फॉलो करता है इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन के लिए, और बियर लैम्बर्ट्स लॉ सभी को पता है, और जो नए बच्चे हैं सेवन सेम के उनके लिए भी बता दूं, या और भी किसी फील्ड के बच्चे हैं, बियर लैम्बर्ट्स लॉ स्पेशली दो चीज़ों पर डिपेंडेंट होता है, कंसेंट्रेशन और पाथ लेंथ, थिकनेस ऑफ योर सोल्यूशन और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ मॉलिक्यूल या कंपाउंड जो कंटेन करता है सोल्यूशन। यहाँ पे देखिए एक सेल है, ये सेल में सोल्यूशन भरा हुआ है, और सेल में ये लाइट इंसिडेंट हो रही है, मतलब EMR लाइट जब इंसिडेंट होती है तो उसकी जो इंटेंसिटी होती है इंसिडेंट के टाइम में, और जब वो लाइट उस सोल्यूशन में जाके होमोजीनियस सोल्यूशन में जाके एब्जॉर्व होती है, और वो होमोजीनियस सोल्यूशन में कब एब्जॉर्व होगी, जब उसमें अनसेचुरेशन होगा, अगर उसमें अनसेचुरेशन है तो लाइट एब्जॉर्व करेगी, अगर नहीं है तो नहीं करेगी। तो इसकी जो प्राइमरी रिक्वायरमेंट है बियर लैम्बर्ट्स लॉ की, कि लाइट सॉल्यूशन में एब्जॉर्व होनी चाहिए पार्शियली, कितनी एब्जॉर्व हो जानी, पार्शियली एब्जॉर्व होनी चाहिए, मतलब इंसिडेंट लाइट जिस इंटेंसिटी से आ रही है उसका कुछ पार्ट एब्जॉर्व हुआ और कुछ पार्ट ट्रांसमिट किया, मतलब ट्रांसमिटेंस ऑफ लाइट और एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट दोनों का जो इक्विवेलेंसी है, दोनों का जो अगर हम ऐड कर दें इंटेंसिटी को, तो हमको इंसिडेंट लाइट मिल जाएगा। मतलब यहाँ पे दो चीजें हैं, दो कंडीशन है, अगर लाइट पूरी तरह से एब्जॉर्ब होती है, ट्रांसमिट नहीं होती, तो भी एब्जॉर्प्शन नहीं होगा, मतलब बियर लैम्बर्ट लॉ फॉलो नहीं करेगा। अगर पूरी तरह से इंटेंसिटी लाइट की एब्जॉर्ब ना हो, पूरी तरह से ट्रांसमिट हो जाए, तो भी वो बियर लैम्बर्ट लॉ को फॉलो नहीं करेगा, और लाइट एब्जॉर्ब ना हो पूरी तरह से, तो भी वो बियर लैम्बर्ट लॉ को फॉलो नहीं करेगा। कंडीशन सिर्फ एक ही है कि लाइट एब्जॉर्ब होनी चाहिए पार्शियली, और उसके लिए दो फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होते हैं। सो द प्रिंसिपल ऑफ बियर लैम्बर्ट लॉ, व्हेन अ मोनोक्रोमेटिक लाइट पास थ्रू द सोल्यूशन कंटेनिंग द एब्जॉर्बिंग सब्सटेंस द डिक्रीज द इंटेंसिटी द डिक्रीज इन द इंटेंसिटी ऑफ लाइट, लाइट की इंटेंसिटी कब डिक्रीज होगी, विथ पाथ लेंथ इज प्रोपोर्शनल, पाथ लेंथ मतलब जिस कवर्ट में, जिस सेल में हमारा सोल्यूशन भरा हुआ है उसका जो लेंथ है उसको पाथ लेंथ बोलते हैं, और वो हमेशा यूनिवर्सल होता है, वो कांस्टेंट भी होता है, 1 सेंटीमीटर का पाथ लेंथ होता है, वो कांस्टेंट होता है। पाथ लेंथ इज प्रोपोर्शनल टू द कंसंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूशन एंड इंटेंसिटी ऑफ लाइट। सो लाइट का डिक्रीज इंटेंसिटी बताता है अगर जो इंसिडेंट हो रही है लाइट और ट्रांसमिट हो उसकी, अगर ट्रांसमिटेंस लाइट डिक्रीज हो रही है उसकी इंटेंसिटी, मतलब एब्जॉर्प्शन पार्शियली हुआ है, और इसी कंडीशन में बियर लैम्बर्ट्स लॉ फॉलो करता है। सो हॉट सॉलिड लिक्विड और डेंस गैस इमिट्स रेडिएशन एट द ऑल वेवलेंथ, जितने भी सैंपल हैं वो सभी रेडिएशन इमिट करते हैं सभी वेवलेंथ में, और अगर वो यूवी विजिबल लाइट में एब्जॉर्ब होते हैं और लाइट को ट्रांसमिट करते हैं, एमिट करते हैं, तो वो यूवी विजिबल रीजन में सिर्फ और सिर्फ क्रोमोफोर ग्रुप के कारण ही एब्जॉर्प्शन दिखाते हैं। कुछ एग्जांपल्स हैं इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन के, यूवी फोटो इलेक्ट्रॉन स्पेक्ट्रोस्कोपी, इलेक्ट्रॉन एनर्जी लॉस स्पेक्ट्रोस्कोपी, अगर इलेक्ट्रॉन स्पेक्ट्रोस्कोपी और एक्सरे फोटो इलेक्ट्रॉन स्पेक्ट्रोस्कोपी। इसी में आगे हम बढ़ते हैं जो कॉन्सेप्ट्स हैं, क्योंकि लाइट एब्जॉर्ब होती है तो लाइट सिर्फ एब्जॉर्ब नहीं होती, लाइट क्योंकि देखिए किसी भी सॉल्यूशन में, चाहे वो सॉल्यूशन कोई भी हो और सैंपल कोई भी हो, सैंपल अगर हम एक रखते हैं, सॉल्वेंट चेंज करते हैं, सॉल्यूशन चेंज करते हैं, तो भी उसकी इंटेंसिटी में चेंज आएगा, कंसंट्रेशन में चेंज आएगा। अगर हम सॉल्वेंट एक ही रखते हैं और सैंपल चेंज करते हैं, तो भी इंटेंसिटी एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम में चेंज आएगा, वेवलेंथ शिफ्ट होगा, और वेवलेंथ शॉर्टर वेवलेंथ से लॉन्गर वेवलेंथ में शिफ्ट होगा इफ कंपाउंड कंटेन द क्रोमोफोरिक ग्रुप। इसमें देखिए कुछ शिफ्ट्स हैं, जैसे रेड शिफ्ट, इसको अपन बैथोक्रोमिक शिफ्ट भी बोलते हैं, द शिफ्ट ऑफ अ स्पेक्ट्रल बैंड एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम टू लॉन्गर वेवलेंथ, जब कोई भी बैंड, कोई भी वेवलेंथ लॉन्गर वेवलेंथ की तरफ
शिफ्ट करती है, मतलब उसकी फ्रिक्वेंसी कम होती है, वो क्या करती है, इज ओइंग टू द इन्फ्लुएंस ऑफ सब्सटेंट और चेंज इन एनवायरनमेंट इज कॉल्ड बैथोक्रोमिक शिफ्ट। मतलब वो डीप कलर साइड जाता है, रेड कलर साइड शिफ्ट होता है, विफ गियोर ऑरेंज और रेड साइड शिफ्ट होता है, तो उसको हम बैथोक्रोमिक शिफ्ट बोलते हैं। जब और बैथोक्रोमिक शिफ्ट का शिफ्ट होने का मतलब ये कि आपकी जो इंटेंसिटी है वो लोअर फ्रिक्वेंसी साइड शिफ्ट हो रही है, उसकी फ्रिक्वेंसी क्या है, लोअर साइड से आ रही है। सो दिस शिफ्ट टुवर्ड लॉन्गर वेवलेंथ इज ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ क्रोमोफोर विच इंक्रीज द कंजुगेशन, और इंक्रीमेंट ऑफ वेवलेंथ लैम्डा मैक्स का अगर बढ़ रहा है, लैम्डा बढ़ रहा है, वेवलेंथ बढ़ रही है, तो इसका मतलब है कि उसमें कंजुगेशन है, क्रोमोफोर ग्रुप है, और क्रोमोफोर ग्रुप होने के कारण उसका कंजुगेशन बढ़ता है और एक्साइटमेंट बैथोक्रोमिक साइड शिफ्ट होता है। ये देखिए यहाँ पे फिनॉल ग्रुप लिया गया है, फिनॉल ग्रुप में हम यहाँ पे देखिए ONA सोडियम, यहाँ पे NaH सॉल्यूशन के साथ, सॉल्वेंट के साथ हम फिनॉल को क्या करते हैं, इंट्रैक्ट कराते हैं, डिसॉल्व कराते हैं, उसका सिंथेसिस कराते हैं, तो वो सोडियम फिनॉक्साइड बनाता है। और यहाँ पे लैम्डा मैक्स पहले फिनॉल की 210 नैनोमीटर पे थी, और जैसे ही हम दूसरे सॉल्वेंट साथ इंट्रैक्ट कराते हैं और वो शिफ्ट करता है 235 नैनोमीटर, मतलब यहाँ वेव लेंथ क्या हो रहा है, शिफ्ट हो रहा है। सो इट इज शिफ्टिंग टू अप टू द टूवर्ड द बैथोक्रोमिक शिफ्ट। Then the hypsochromic shift or blue shift, bathochromic अपन red shift बोलते हैं और hypsochromic अपन blue shift बोलते हैं। The shift of spectral band to higher frequency, वो lower frequency shift हुआ था और ये higher frequency shift हो रहा है, मतलब hypsochromic higher frequency मतलब shorter wavelength में shift हो रहा है ना। तो यहाँ पे देखिए एक example है aniline, जब इसको hydronium ion साथ interact कराते हैं तो इसकी intensity जो lambda max में absorption था वो 230 nanometer पे था, और जैसे ही हम इसमें hydronium ion का interaction कराते हैं और ये aniline ion में change होता है और it will be shift to the lower side, means decrease frequency side, higher frequency side shift हो रहा है, shorter wavelength, इसके wavelength जो हो रही है वो कम हो रही है, 203 nanometer शिफ्ट हो रहा है, और इसकी मोलर एब्जॉर्प्टिविटी 7500 करीब आ रही है, तो इसको अपन बोलते हैं हाइपोक्रोमिक शिफ्ट। हाइपरक्रोमिक और हाइपोक्रोमिक इफेक्ट, जो रेड शिफ्ट या ब्लू शिफ्ट होता है उसमें जो इफेक्ट होते हैं, चाहे वो ऑप्टिकल डेंसिटी के कारण इंक्रीज हो रहा हो, उसके एब्जॉर्प्शन इंक्रीज हो रही हो या डिक्रीज हो रही हो, वो अगर इंक्रीज होती है, एब्जॉर्प्शन इंक्रीज होता है किसी भी वजह से, क्रोमोफोरिक ग्रुप के अटैचमेंट की वजह से, और वो जैसे ही एब्जॉर्प्शन इंक्रीज करता है तो उसको अपन बोलते हैं हाइपरक्रोमिक शिफ्ट, और एब्जॉर्प्शन डिक्रीज करता है तो उसको बोलते हैं हाइपोक्रोमिक शिफ्ट, मतलब हाइपरक्रोमिक इफेक्ट और हाइपरक्रोमिक इफेक्ट, ये दोनों चीजें डिपेंड करती है क्रोमोफोरिक ग्रुप के अटैचमेंट से। ये देखिए रिप्रेजेंटेशन ऑफ डिफरेंट शिफ्ट ऑफेक्ट, ये हिप्सोक्रोमिक लेफ्ट साइड, बैथोक्रोमिक राइट साइड, जो कि दिखाता है शॉर्टर वेवलेंथ फॉर हिप्सोक्रोमिक और हायर वेवलेंथ फॉर बैथोक्रोमिक। हाइपरक्रोमिक इफेक्ट जो कि अपवर्ड शिफ्ट होता है और डाउनवर्ड हाइपरक्रोमिक शिफ्ट शिफ्ट होता है, तो उसको अपन हाइपरक्रोमिक इफेक्ट बोलते हैं। और हायर वेवलेंथ साइड शिफ्ट होगा तो बैथोक्रोमिक हाइपरक्रोमिक इफेक्ट कहलाएगा, और अगर लोअर वर्ड साइड वेवलेंथ साइड से शिफ्ट होते हैं तो हिप्सोक्रोमिक हिप्सोक्रोमिक हाइपोक्रोमिक इफेक्ट कहलाएगा। देखिए जो मैं बात कर रहा था ट्रांजिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, जैसा कि सभी जानते हैं इलेक्ट्रॉन बेसिकली तीन तरह के होते हैं, सिग्मा पाई और नॉन बॉन्डिंग। तो ट्रांजिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होता है वो भी, ट्रांजिशन मतलब एक्साइटमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन, जब कोई एक्सटर्नल एनर्जी से कोई भी मॉलिक्यूल या कोई सब्सटेंस इंट्रैक्ट करता है, तो इंट्रैक्शन में वो इंट्रैक्ट कब करेगा, जब वो क्या होगा, अनसैचुरेटेड होगा, जब वो लूजली बॉन्डेड होगा, लूजली बॉन्डेड होगा तभी वो इंट्रैक्ट करेगा, और तभी वो ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड हायर स्टेट में, सिंगल एक्साइटेड स्टेट में वो शिफ्ट होगा। तो यहाँ पे डिफरेंट टाइप ऑफ इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन बताए गए हैं, सिग्मा टू सिग्मा एंटी बॉन्डिंग ट्रांजिशन, नॉन बॉन्डिंग टू सिग्मा ट्रांजिशन, पाई टू पाई ट्रांजिशन, और नॉन बॉन्डिंग टू पाई एंटी बॉन्डिंग ट्रांजिशन। मैं बता देता हूँ सिग्मा टू सिग्मा ट्रांजिशन जो होते हैं, लगभग मैं बता दूं कि ये सैचुरेटेड कंपाउंड के लिए होते हैं, जो कि पूरी तरह सैचुरेटेड होते हैं, बाउंडेड होते हैं, और वो लूजली अटैच्ड नहीं होते, और ये लगभग फार यूवी में आते हैं, जो कि 170 190 से नैनोमीटर से नीचे शिफ्टेड होते हैं, और वो शॉर्टर वेवलेंथ में जाते हैं। और
नॉन बॉन्डिंग पाई एंटी बॉन्डिंग जो ट्रांजिशंस होता है वो ऐसे मॉलिक्यूल्स ऐसे कंपाउंड में होता है जिसमें सैचुरेशन तो होता है बट उसमें कुछ हेट्रो एटम्स भी अटैच होते हैं. हेट्रो एटम मतलब SNO, सल्फर, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या कुछ हेलोजन एटम्स भी अटैच होते हैं. उसमें हम नॉन बॉन्डिंग या सिग्मा एंटी बॉन्डिंग ट्रांजिशन देख सकते हैं, जो कि थोड़ा सा जो सिग्मा टू सिग्मा एंटी बॉन्डिंग है वो बहुत लोअर साइड शिफ्ट होता है, लोअर शॉर्टर वेवलेंथ में. लेकिन जैसे ही उसमें नॉन बॉन्डिंग मतलब हेट्रो एटम जुड़ता है तो उसकी शिफ्टिंग थोड़ा हायर वेवलेंथ साइड शिफ्ट हो जाती है. फॉर मॉलिक्यूल सच एज एल्केन दैट कंटेन सिंगल बॉन्ड्स एंड लैक एटम्स विद अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर, इसमें अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर नहीं होते, बहुत कमी होती है, और ये सिंगल बॉन्डेड होते हैं, डबल बॉन्डेड, ट्रिपल बॉन्डेड नहीं होते, इस कारण से शिफ्टिंग नहीं दिखाते और सिग्मा टू सिग्मा एंटी बॉन्डिंग ट्रांजिशन में रहते हैं. नॉन बॉन्डिंग साथ जैसी नॉन बॉन्डिंग उसमें जुड़ती है, एंटी बॉन्डिंग ट्रांजिशन होता है, तो ऑक्सीजन जो इलेक्ट्रोनिगेटिव चार्ज एटम्स होते हैं वो उनके जुड़ने का थोड़ा सा इनमें एब्जॉर्प्शन होता है, और एब्जॉर्प्शन कारण थोड़ा सा इनमें वेवलेंथ में शिफ्टिंग होती है. कॉन्सिक्वेंटली कंपाउंड इन विच ऑल वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन आर इन्वॉल्व इन सिंगल बॉन्ड फॉर्मेशन सच एज सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन डू नॉट सो एब्जॉर्प्शन इन ऑर्डिनरी यूवी रीजन. ये नॉन बॉन्डिंग सिग्मा एंटी बॉन्डिंग अपन ने डिस्कस किया. अब आइए चलते हैं पाई टू पाई एंटी बॉन्डिंग ट्रांजिशन, जिसके बारे में एक्चुअली आज का टॉपिक है. और ये जो टॉपिक है सिग्मा टू सिग्मा अनसेचुरेशन या क्रोमोफोरिक अनसेचुरेशन ग्रुप, पाई टू पाई एंटी बॉन्डिंग ट्रांजिशन मैं बता दूं आपको विजिबल अल्ट्रावायलेट रेज रीजन में ही होता है, यूवी विजिबल रीजन में ही होता है, और वो रीजन 190 to 800 नैनोमीटर एब्जॉर्प्शन दिखाता है. और ये पूरा रीजन जो होता है वो अनसैचुरेटेड रीजन होता है जो कि डाइंस और ट्राइंस कंटेन करते हैं, और ये पूरा रीजन सिर्फ और सिर्फ कंजुगेशन और अनसैचुरेशन पे डिपेंडेंट होता है, मतलब क्रोमोफोर और ऑक्सोक्रोम दोनों पे कंपाउंड्स पे डिपेंडेंट होता है. विद अनसैचुरेटेड मॉलिक्यूल सच एज एल्कीन, अनसैचुरेशन मतलब इट्स कंटेन द डाइंस एंड ट्राइंस लाइक एल्कीन एल्काइन कार्बोनिल कंपाउंड, इट ट्रांजिट इन सिग्मा पाई टू पाई एंटी बॉन्डिंग ट्रांजिशन. दिस ट्रांजिशन आर of rather high energy as well, but their position are sensitive to presence of substituent directly attached to the unsaturated system. Alkene absorb around 165 nanometer and alkynes absorb 170 nanometer. यहाँ पे देखिए alkene और alkyne में difference है one bond का, double bond और triple bond का, वो 165 से alkene अगर वो alkyne में convert होता है तो 170 nanometer पे absorb होता है. तो ये जो shifting है ये पाई टू पाई एंटी बॉन्डिंग शिफ्टिंग कराती है, ट्रांजिशंस कहलाते हैं. तो एब्जॉर्प्शन ऑफ दिस टाइप ऑफ ड्यू टू पाई इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्बिंग एनर्जी एंड मूविंग फ्रॉम द बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल पाई ऑर्बिटल टू एन एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, जिसको पाई एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल बोलते हैं, और इस ट्रांजिशन को हम पाई टू पाई एंटी बॉन्डिंग ट्रांजिशंस बोलते हैं. और इसको हम के बैंड में शिफ्ट करते हैं, के बैंड मतलब थोड़ा सा हायर एनर्जी, इनको लोअर एनर्जी और हायर वेवलेंथ में शिफ्ट होता है, इस कारण से इसको अपन कॉन्जुगेट साइंटिस्ट ने इसको बताया, इसलिए अपन के बैंड में भी लाते हैं. नेक्स्ट है नॉन बॉन्डिंग टू पाई ट्रांजिशन. ट्रांजिशन ऑफ दिस टाइप इन्वॉल्व द ट्रांजिशन ऑफ नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन ऑफ हेट्रो एटम्स टू वैकेंट एंटी बॉन्डिंग पाई एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल. मीन्स इसमें नॉन बॉन्डिंग पाई एंटी बॉन्डिंग, जैसा कि मैंने बताया था नॉन बॉन्डिंग सिग्मा एंटी बॉन्डिंग, यहाँ पे पाई इलेक्ट्रॉन के साथ नॉन बॉन्डिंग ग्रुप जुड़े होते हैं जैसे कि हेट्रो एटम या हैलोजन एटम. हेट्रो एटम जैसे एग्जांपल्स मैंने आपको बताया, नाइट्रोजन सल्फर ऑक्सीजन और अटैच होते हैं, तो उनकी शिफ्टिंग थोड़ी सी वेवलेंथ हायर वेवलेंथ साइज शिफ्ट होते हैं, और उनको एक्साइट करने के लिए लोअर एनर्जी की जरूरत होती है, बहुत कम एनर्जी इसमें जरूरत पड़ती है, और ये बहुत हायर वेवलेंथ में शिफ्ट होते हैं. और वाइस वर्सा अगर हम सिग्मा की बात करें तो उसको एक्साइट कराने में हमें बहुत ज्यादा हायर एनर्जी जरूरत पड़ती है और वो शॉर्टर वेवलेंथ में शिफ्ट होते हैं. तो ट्रांजिशन ऑफ दिस टाइप इन्वॉल्व द ट्रांजिशन ऑफ नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन ऑफ हेट्रो एटम्स टू वैकेंट एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल. दिस एब्जॉर्प्शन अकर एट लॉन्ग वेवलेंथ एंड आर ऑफ लो इंटेंसिटी. दिस ट्रांजिशन रिक्वायर लोवेस्ट एनर्जी देन अदर ट्रांजिशन, नेमली सिग्मा टू सिग्मा नॉन बॉन्डिंग टू सिग्मा एंड पाई टू पाई एंटी बॉन्डिंग. इनसे सबसे ज्यादा कम जरूरत पड़ती है नॉन बॉन्डिंग पाई एंटी बॉन्डिंग ट्रांजिशन में, और यही दोनों ट्रांजिशन पाई टू पाई एंटी बॉन्डिंग और नॉन बॉन्डिंग पाई एंटी बॉन्डिंग रिस्पॉन्सिबल होते हैं यूवी विजिबल रीजन में एब्जॉर्प्शन कराने के लिए, मीन्स 200 to 800 नैनोमीटर में एब्जॉर्प्शन कराने के लिए. इसके लिए बहुत ही रिच कंजुगेशन होता है, जैसे कार्बोनिल ग्रुप
नाइट्रोसो ग्रुप, नाइट्राइल ग्रुप, एजो ग्रुप, ये सारे ग्रुप जो होते हैं अनसैचुरेटेड होते हैं, कॉन्जुगेटेड ग्रुप होते हैं, जो कि एब्जॉर्प्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अब इसमें मोलर एब्जॉर्प्टिविटी भी ज़्यादा होती है, एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होता है, हायर वेवलेंथ ज़्यादा शिफ्ट होते हैं, इनकी इंटेंसिटी कम होती है, मतलब लाइट जब एब्जॉर्ब होगी तो जब वो लाइट बाहर ट्रांजिट होगी तो उसकी इंटेंसिटी में डेफिनेटली डिफरेंस होगा। और अगर हम दोनों को जोड़ दें, इंसिडेंट एब्जॉर्ब लाइट और ट्रांसमिट लाइट को जोड़ दें, तो अपनी इंसिडेंट लाइट मिल जाएगी हमें। और यूवी विजिबल का जो कॉन्सेप्ट है, बियर लैम्बर्ट्स लॉ ने जो दिया था कि कॉन्सेंट्रेशन और इंटेंसिटी ऑफ लाइट जो डिक्रीज होती है, कॉन्सेंट्रेशन और पाथ लेंथ पे थिकनेस ऑफ सॉल्यूशन पे डिपेंडेंट होती है। और वो रीज़न सिर्फ इसी वजह से है कि जो कॉन्सेंट्रेशन है सैंपल का वो थिक है, हायर कॉन्सेंट्रेटेड है, लोअर कॉन्सेंट्रेटेड है, कॉन्सेंट्रेशन कैसा डायल्यूटेड है कि नहीं है, तो वो सब कुछ जो होता है वो ऑक्सोक्रोम और क्रोमोफोर ग्रुप के कारण ही संभव होता है। ये कार्बोनिल ग्रुप के बारे में अपने चर्चा कर चुके हैं। और जो एक्साइटमेंट होता है ग्राउंड स्टेट से हायर एक्साइटेड स्टेट में, जब कंपाउंड के साथ लाइट इंट्रैक्ट करता है, EMR जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन इंट्रैक्ट करता है, तो एनर्जी एब्जॉर्ब करता है, और एनर्जी जैसे एब्जॉर्ब होती है वो एक्साइट होता है, ग्राउंड स्टेट से प्राइमरी एक्साइटेड स्टेट में शिफ्ट होता है। और ये शिफ्टिंग जो होती है इलेक्ट्रॉनिक चेंजेस को दिखाती है, और ये इलेक्ट्रॉनिक चेंजेस ही इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस कहलाते हैं। ये देखिए एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होते हैं, सभी मॉलिक्यूल्स एक ही तरह के एनालिटिकल मेथड में पूरी तरह से हम उनको एनालाइज कर लें संभव नहीं होता, तो इसलिए बहुत सारे एनालिटिकल प्रोसीजर्स मेथड्स हैं जिसमें हम कई तरह के मॉलिक्यूल्स को, कई तरह के कंपाउंड्स को अलग अलग मेथडोलॉजी से इंटरप्रेट करते हैं, एनालाइज करते हैं, चाहे वो क्वालिटेटिव हो चाहे वो क्वांटिटेटिव हो। तो उसमें कई तरह की एनर्जीज इन्वॉल्व होती है, जैसे कि यूवी विजुअल में हमने बताया कि इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी चेंजेस होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक चेंज होते हैं, इसलिए उसमें इलेक्ट्रॉनिक लेवल की एनर्जी इन्वॉल्व होती है। करें तो IR जिसको अपन इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी बोलते हैं, तो उसमें वाइब्रेशनल और रोटेशनल एनर्जी चेंज होती है, उसमें स्ट्रेचिंग और बेंडिंग होती है, फिंगरप्रिंट रीजन होता है, एब्जॉर्प्शन रीजन होता है। तो उसमें जो चेंजेस आते हैं एटम्स के बीच में, मॉलिक्यूल्स के अंदर जो चेंजेस आते हैं, वो वाइब्रेशनल और रोटेशनल चेंजेस आते हैं, मतलब रिक्वायरमेंट ऑफ द सैंपल दोनों के लिए अलग अलग है, दोनों के लिए अलग अलग। चाहे अगर हम IR की बात करते हैं तो उसमें हम इलेक्ट्रॉनिक चेंज नहीं देख सकते, उसमें हम चेंज देखते हैं तो वाइब्रेशनल और रोटेशनल चेंज देते हैं एटम के अंदर, कि एटम्स में वाइब्रेशंस हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, रोटेशनल एनर्जी चेंज हो रही, रोटेशंस हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। तो दोनों के अलग अलग रिक्वायरमेंट है, और दोनों की एनर्जी भी अलग अलग है, दोनों के ट्रांजिशंस भी अलग अलग है, टाइप ऑफ एक्साइटेशन भी अलग अलग है, तो और दोनों में वक्त भी अलग अलग लगता है। तो ये देखिए ब्लू और ग्रीन लाइन से दिखाया गया इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी लेवल और वाइब्रेशनल एनर्जी लेवल और रोटेशनल एनर्जी लेवल, जिसको आप इस इमेज में देख सकते हैं, जो इंटरसेक्शन क्रॉसिंग जो टाइम होता है सबका, तीनों का अलग अलग होता है। इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन जो कि हमने पाई टू पाई, सिग्मा टू सिग्मा, एंटी बॉन्डिंग, नॉन बॉन्डिंग, सिग्मा एंटी बॉन्डिंग, पाई टू पाई एंटी बॉन्डिंग, और पाई नॉन बॉन्डिंग टू पाई एंटी बॉन्डिंग को अभी जब लास्ट डिस्कस किया। और इसमें देखिए एंटी बॉन्डिंग ग्रुप, नॉन बॉन्डिंग ग्रुप, बॉन्डिंग ग्रुप और बॉन्डिंग सैचुरेटेड जो सिग्मा बॉन्ड है उसको दिखाया गया, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो शेयर करते हैं। तो इस तरह से जो एक्साइटेशन होता है, जैसे देखिए राइट साइड जो इमेज है उसमें सी सिंगल बॉन्ड सी है, इसमें सिग्मा टू सिग्मा एंटी बॉन्डिंग ट्रांजिशन दिखा रहा है, पाई टू पाई में सी डबल बॉन्ड सी आया, पाई टू पाई एंटी बॉन्डिंग सी डबल बॉन्ड ओ आया, थोड़ा और हायर वेवलेंथ में शिफ्ट हुआ। अब देखिए ये चैन जो है अनसैचुरेटेड कार्बन एटम्स की है, हाइड्रोकार्बन की है, सी डबल बॉन्ड सी सिंगल बॉन्ड सी डबल बॉन्ड सी, ये हाइड्रोकार्बन की लंबी चैन है जो कि अनसैचुरेटेड है, तो इसमें ये और इंटरसेक्शन क्रॉसिंग में और लंबा जाता है, हायर वेवलेंथ में शिफ्ट होता है, जो पाई टू पाई थ्री में जाके एब्जॉर्ब हो सकता है। तो क्रोमोफोर ग्रुप है इसमें, जैसे कुछ एग्जांपल्स दिखाए, उनका एक्साइटेशन दिखाया गया जो कि आपके इमेज में साफ साफ दिखाया जा रहा है। आइए बात करते हैं इसी तारतम्य में हम, क्योंकि जब हम क्रोमोफोर की बात करते हैं तो हम वुडवर्ड से दूर नहीं जा सकते। वुडवर्ड जो साइंटिस्ट थे, रॉबर्ट बर्न्स वुडवर्ड, इन्होंने एक रूल निकाला था इंटरप्रेट करने के लिए किसी भी कंपाउंड को, क्वालिटेटिव एज वेल क्वांटिटेटिव एनालिसिस करने के लिए वुडवर्ड फिशर रूल निकाला गया था। और उस वुडवर्ड फिशर रूल में कुछ
जो भी कंपाउंड से डाइंस और ट्राइंस कंटेन करते हैं, पॉलिंस कंटेन करते हैं, चाहे वो हेट्रो एटम हो, चाहे वो होमो एनुलर हो, चाहे हेट्रो एनुलर हो, चाहे वो साइक्लिक हो, चाहे एसाइक्लिक हो, लेकिन अगर वो अनसेटल्ड कंपाउंड कंटेन करते हैं तो वुडवर्ड फिशर रूल वुडवर्ड ने उनके उनको इंटरप्रेट करने के लिए सबका लैम्डा मैक्स फिक्स करके रखा है कि अगर कोई अलाइनमेंट होता है, चाहे वो एथाइलिन एथाइल का अलाइनमेंट हो, चाहे एथिलीन का अलाइनमेंट हो, डबल बॉन्ड का ट्रिपल बॉन्ड का अलाइनमेंट हो, हेट्रो एटम का अलाइनमेंट हो, सब्सिट्यूएंट ग्रुप का अलाइनमेंट हो, एल्किल ग्रुप का अलाइनमेंट हो, डबल बॉन्ड सैचुरेशन अनसैचुरेशन हो, हैलोजन एटम हो, क्लोरीन ब्रोमीन या कोई भी एल्किल ग्रुप का अटैचमेंट हो, तो उनके कारण क्या शिफ्टिंग होती है, वुडवर्ड फिशर रूल कैसे वर्क करता है, वेवलेंथ कैसे शिफ्ट करता है, वेवलेंथ का हायर जो शिफ्टिंग होती है, इंटेंसिटी कैसे डिक्रीज होती है, और वुड वेवलेंथ तरफ हायर वेवलेंथ कैसे शिफ्ट होता है, उसके बारे में बताया गया, और उसमें किस तरह से हम कैलकुलेट करते हैं लैम्डा मैक्स को। सो अकॉर्डिंग टू वुडवर्ड फिशर रूल, लैम्डा मैक्स इक्वल टू बेस वैल्यू, टोटल बेस वैल्यू उसकी क्या होती है, चाहे वो हेट्रो एटम होमो एनुलर है, हेट्रो एटम हेट्रो एनुलर है, उसकी वैल्यू, समेशन ऑफ सस्टेंट कंट्रीब्यूशन, उसमें क्या क्या अटैचमेंट है, कौन सा फंक्शनल ग्रुप जुड़ा है, समेशन ऑफ अदर कंट्रीब्यूशन, उसमें डबल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड है, और क्या एल्केन ग्रुप जुड़ा हुआ है, सिंगल बॉन्डिंग कितनी है, कार्बन ग्रुप्स कितने हैं, तो ये सब को कैलकुलेट करके एक प्रॉपर लैम्डा मैक्स हम निकाल सकते हैं कि किसी भी कंपाउंड का लैम्डा मैक्स क्या हो सकता है। इट इज यूज्ड टू कैलकुलेट द पोजीशन एंड लैम्डा मैक्स फॉर द गिवन स्ट्रक्चर बाय रिलेटिंग द पोजीशन एंड डिग्री ऑफ सब्स्टिट्यूशन ऑफ प्रोमोट फोर्स। ये देखिए लैम्डा मैक्स निकालने के लिए कुछ एग्जांपल्स है यहाँ पे, वुडवर्ड फिशर रूल्स के अकॉर्डिंग कंजुगेटेड जो सिस्टम बनाया गया है पाई बॉन्ड्स के लिए, तो यहाँ देखिए कंजुगेटेड डाई इंस कि जो बेस वैल्यू है 217 होती है 217, और ये देखिए डाइंस है, ये जो एनुलर यहाँ पे बॉन्डिंग दिखाई गई है, दो डाइंस की जो वैल्यू होती है 217 होती है ना, तो यहाँ पे देखिए दो डाइंस और जुड़ गए नीचे वाले में, ईच एडिशनल डबल बॉन्ड, यहाँ पे दो डाइंस और जुड़ गए, तो 217 प्लस यहाँ पे 30 जो होती है एडिशनल, अगर डाइंस जुड़ते हैं तो उसका प्लस 30 हो जाता है, तो यहाँ पे एक का प्लस 30 है तो दो जुड़ गया, तो वहां पे प्लस 30 दो बार जुड़ता है तो वो 60 होता है, और 217 में जब हम 60 को ऐड करते हैं तो लगभग 277 नैनोमीटर इसकी ऑब्जर्व वैल्यू कहलाती है। अगर इसमें ऑक्सोक्रोमिक एल्किल ग्रुप जुड़ा है तो उसका 5 एडिशन होता है लैम्डा मैक्स, लैम्डा मैक्स 5 ऐड होता है तो 217 + 30 + 5, अगर उसमें विनाइलिक डबल बॉन्ड फिर से जुड़ता है तो उसका +5 फिर होता है, और अगर वो होमो एनुलर डाइंस है तो +39 होमो एनुलर, जैसे ये सिंगल देखिए, होमो एनुलर मतलब एक साइक्लिक ग्रुप में अनसैचुरेशन है, एक साइक्लिक ग्रुप में अनसैचुरेशन नहीं है, तो एक साइक्लिक ग्रुप का हम +39 जोड़ते हैं और दूसरे में जुड़ा अगर दूसरे में है तो उसका भी +39 जोड़ देंगे, तो यहाँ पर सिंगल होमो एनुलर है तो ये पूरा 217, 30, 5, 5, 39 को प्लस करते हैं तो उसकी टोटल वैल्यू जो आ रही है 269 ऑब्जर्व वैल्यू करीब, सबकी अगर अलग अलग जोड़े तो देखिए शॉर्ट हायर वेवलेंथ तरफ साइड शिफ्ट होता है। तो ये वुडवर्ड फिशर रूल के थ्रू हम इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं किसी भी अनसैचुरेशन डाइंस और ट्राइंग इंस का। सो इन कंक्लूजन ऑफ दिस लेक्चर आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट द एप्लीकेशन ऑफ क्रोमोफोर, क्योंकि अगर हम यूवी विजुअल की बात करें तो जहाँ जहाँ यूवी विजुअल स्पेक्ट्रोस्कोपी एक्सप्लोर कर सकते हैं वहाँ वहाँ क्रोमोफोर का भी एक्सप्लोरेशन हम कर सकते हैं, और उसके एप्लीकेशन एज अ स्पेक्ट्रोस्कोपी इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी में अपन उसका एप्लीकेशन बता सकते हैं। इन एब्सेंस ऑफ क्रोमोफोर वी कांट स्टडी द यूवी स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री एज वेल एज द यूविजुअल स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री, हम क्रोमोफोर की अगर नहीं है तो हम यूवी स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री कर ही नहीं सकते, स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री चला ही नहीं सकते, एब्जॉर्प्शन दिखा ही नहीं सकते, एक्साइटेशन दिखा ही नहीं सकते, शिफ्टिंग दिखा नहीं सकते, ग्राउंड स्टेट टू सिंगलेट एक्साइटेड स्टेट में जो ट्रांजिशन है उसको दिखा नहीं सकते, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन हम एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते। सो द मस्ट रिक्वायरमेंट ऑफ द यूवी विजुअल स्पेक्ट्रोस्कोपी इज वन एंड ओनली द क्रोमोफोर एंड ऑक्सोक्रोम। टू मेथड डेवलपमेंट एंड वैलिडेशन, स्पेक्ट्रोफोटोमेट्रिक मेथड एनालिसिस में क्रोमोफोर की प्रेजेंस की वजह से हम मेथड डेवलपमेंट करते हैं, कुछ आइडेंटिफिकेशन के लिए, इम्प्योरिटी चेक करने के लिए, स्ट्रक्चर इलुसिडेशन के लिए, मॉइटी के कलर रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए, कलर
कौन सा रिस्पॉन्सिबल है, अगर हम कोई कलरिंग एजेंट डाल रहे हैं तो कौन सा कलर निकल रहा है, जैसे हम जानते हैं अगर विजुअल प्रिज्म में एनालिसिस कर रहे हैं तो विवग्योर जो कलर्स होते हैं, विवग्योर जो होता है 400 पे आता है, वी जो आता है 400 पे आता है, आर जो आता है 800 पे आता है, इन बिटवीन दीज वेवलेंथ वो अपने अपने क्रोमोफोरिक और एक्सोक्रोमिक ग्रुप के साथ वो शिफ्टिंग दिखाते हैं. So, researchers are sometimes interested in chromophore identification due to the use of information insight into the molecule. Color can often play the role of function of molecule. Different technique can be used to identify the moiety responsible for color or moiety responsible how to fit the function. These structures are also generally used during spectrometry, in which detail about the sample are contributed by exposing to radiation, including visible light and observed response. Target tissue को light therapy के through हम जब analysis करते हैं, dermal chromophore में जब हम dermal chromophore के through dermal analysis करते हैं, hemoglobin की analysis करते हैं, oxyhemoglobin, chylosan, beta carotene और melanin की जब हम analysis करते हैं, तो chromophoric group light में जब present होता है, उसी के कारण वो हम एनालिसिस करते हैं. द प्रोटीन प्रोटेक्टेड द क्रोमोफोर फ्रॉम हीट इन एक्टिवेशन एनहांस द एक्टिविटी अगेंस्ट ग्राम पॉजिटिव फाइल. तो हम कई एंटीबायोटिक एंटीबैक्टीरियल एनालिसिस में, ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव के एनालिसिस में भी हम क्रोमोफोर ग्रुप की यूज करते हैं. यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए यूज करते हैं, क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव फॉरेंसिक टॉक्सिकोलॉजी के लिए, स्ट्रक्चरल इलुसिडेशन के लिए, डिटरमिनेशन ऑफ मेटल कंटामिनेंट्स के लिए, कॉम्प्लेक्स कंपोजिशन के लिए और कॉन्स्टेंट एसिड बेस के डिसोसिएशन कॉन्स्टेंट निकालने के लिए भी हम यूवी के जैसे ही क्रोमोफोर्स ग्रुप का ही यूज करते हैं. सो गाइज फॉर टुडे हमने जो देखा कि क्रोमोफोर और ऑक्सोक्रोम बहुत ही ज़्यादा ऐसे ऐसे कंपाउंड होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं बहुत सारी एनालिसिस में, बहुत सारे इम्प्योरिटी एनालिसिस में, कुछ कॉम्प्लेक्स को डिटरमाइन करने के लिए, मेटल को डिटरमाइन करने के लिए, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव एनालिसिस के लिए, स्ट्रक्चरल इलुसिडेशन के लिए, डाइंस और ट्राइन अनसेचुरेशन के लिए, कॉन्जुगेशन के लिए, इन सब चीज़ों के लिए हम क्रोमोफोर ऑक्सोक्रोम का यूज कर सकते हैं एज अ एनालिसिस. सो आज के टॉपिक मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ और होप आप सभी को ये टॉपिक अच्छा लगा होगा. और थैंक यू टू ऑल ऑफ यू फॉर इन्वाइटिंग मी ऑन दिस लेक्चर सीरीज एंड I am feeling very glad to deliver this lecture during this session. Thanks to Dr. Professor, respected G.D. Gupta sir, Menon sir, and again my student Satyam Khare for inviting me on this lecture. Thank you, sir. Thank you, sir, for your very informative lecture. That is very useful and easy to understand for all the pharmacy students. This will definitely useful for the listeners and viewers of our field. I request to all the listeners and viewers, please put your queries related to this talk in chat box, if any. We will reply very soon. Before closing the session, once again, I heartily thankful to Dr. Rajesh Shukla sir for accepting our invitation on a very short period of time and sharing your valuable experience for the budding pharma professionals. Thank you, Sattam. Thank you, sir. And बहुत अच्छा लगा सर आज आपको लाइव बहुत दिन बाद देखा सर लाइव. बिल्कुल बिल्कुल. Thank you very much, Dr. Saab. You have